हम देखने में लगता है। नहीं अभी आपका नहीं है। देखने में सेंटर नहीं अभी आपका गए लगता है कि कम्युनिटी पार्टिसिपेशन आप लोग का कितना ज्यादा है बहुत खुश लगता है देखेंगे and, uh, सब ओके थैंक यू দিল্লি থেকে আগত আমার ডক্টর মহাশয় এবং মহাশয়া হাইলাকান্দি থেকে বিভিন্ন আধিকারিকগণ স্বাস্থ্য বিভাগের এখানে উপস্থিত উপস্থিত আমার উত্তর এলাকার আশা কর্মী এএনএম ও জনসাধারণ सर ये जो सेंटर हुआ था उससे पहले ये बहुत गरीब मेरा जो ये इलाका है ये बहुत गरीब है यहाँ का हर आदमी गरीब है कंटिन्यू गरी पहले ये सेंटर यहाँ था एक घर में घर में मतलब ये अच्छा घर में बैठता था तो भवानी आचार्य नाच था भी आचार्य रिटायर्ड में चला गया पता नहीं मुझे उसके बाद में जब सरकार का थोड़ा पैसा मिला है तो किसी के जगह नहीं है देने के लिए तो ये जो ये जो बैठा हुआ है आज इसका का, इनका कारण में वो डोनेट करने करने के बाद में ये सब सेंटर यहाँ आया है उनका भी ये जगह ये सब सेंटर को से लेके ये भी जगह है और अंदर में कर दूसरा कोई खेती का जगह उनका पास नहीं है लेकिन मोहन के लिए बहुत अच्छा है वो आपने इस इलाके के लिए इस हर आदमी के लिए अपना कुछ थोड़ा जगह जितना है वहां से भी डोनेट कर दिया पब्लिक के लिए पब्लिक के लिए उसका जो लड़का लड़की है, है आज भी डेलेवर काम कर रहा है वहां में एक आशा का काम कर रही है उनका वो है तो मेरा ये जो इलाका है वहां में हर जाति का आदमी है हिंदुस्तानी है क्रिश्चियन है मणिपुरी है मुसलमान है हर जात का यही अलग है वहां में पहले में घर के साथ एक बात आपको कहूंगा मेरे यहाँ में कोई राइट का डर नहीं है कोई किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं है आपस में दूसरे गांव का साथ लग जाएगा तो हर आदमी हर हिंदू हर मुसलमान हर मुनिपुरी सब एक साथ में जाएगा उसके लिए ऐसे ही चल रहा है मेरे यहाँ में जितना आप लोगों का स्टाफ है वो बबानी लेकर आज तक तो, पब्लिक का उक, रिलेशन जो है ना उनका साथ है और उन लोगों को भी काम बहुत अच्छे से कर रहा है आज तक चीज भेजा है जिसके लिए गांव का गरीब लोग आगे बढ़ रहा है बीमारी से मुक्त मिल रहा है मैं फिर अब फिर भी आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मेरे ये सब सेंटर को आप जैसे तैसे आगे बढ़ाना है क्योंकि इतना गरीब आदमी ने उसका कोई जगह नहीं है उसको डोनेट किया है और आप लोगों का पास तो बहुत भी है देने से भी कम नहीं पड़ेगा अगर मेरे कोई पूरा हो तो मुझे माफ करना यही फिर मेरे को तुम कर रहा हूँ আহ্বান জানাচ্ছি আমার সাংবাদিক বন্ধু এসেছেন উনি আমাদেরকে সবসময় সহযোগিতা করেন করছি করছি আমার সকল যারা পার্টিসিপেট করেছে আমার ছেলেমেয়ের মতো ওদেরকে আমি বিশেষভাবে আন্তরিক শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এবং উত্তরোত্তর ওদের আরো পারফরমেন্স নিয়ে ভবিষ্যতে আরো শ্রীবর্তি শ্রীবৃদ্ধি করুক এই আহ্বান জানাচ্ছি এখানেই আমি সম্মতি নিয়ে আজকের অনুষ্ঠান শেষ করছি এবং পরবর্তী অনুষ্ঠান যেটা আমাদের অফিসিয়াল সেটা শুধু অফিসিয়াল ওখানে স্টাফদের সঙ্গে আমার স্যার এবং ম্যাডাম কথা বলবেন আর আপনাদেরকে এখানে আমি বিদায় সম্ভাষণ জানাচ্ছি এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি ধন্যবাদ ওয়েলকাম স্যার